हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दिस इज़ राजू मिश्रा। आई होप कि आप लोग भी अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सैड लूप्स के बारे में और आपको मिलने वाले हैं सैड लूप्स। यानी सैड लूप्स जितने भी सैड सॉन्ग के लूप्स होते हैं ऑल टोटली आपको मिलेंगे। पिकअप, एंडिंग, लीडिंग पार्ट, फिलर जो भी है आपको ऑल सेटअप के साथ मिलेंगे। तो हमारे वीडियो पे बने रहें। पासवर्ड आपको वीडियो में देखने को मिल जाएंगे, तो ध्यान से वीडियो से देखें एंड नोट करें। तो हम आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, यह हमारा वोकल कुछ एक हमने गुनगुनाया है, तो इसमें मैंने कुछ ज़्यादा वर्क नहीं किया है, मैंने ऐसे ही गुनगुना दिया है। तो आप अपने हिसाब से इस पे गाने को सिंगिंग कर सकते हैं और बना सकते हैं। और ये जितने भी बीपीएम हैं सैड सॉन्ग के आपके 80 से नीचे ही होते हैं। और बीपीएम तय करता है कि कौन सा में रिदम्स लगना चाहिए। दादरा, कैरवा, भजनी, तीन ताल, एक ताल, बहुत सारे रिदम्स होते हैं, तो ये तय करता है बीपीएम। ओके, तो यहाँ पे सैड सॉन्ग है तो 80 बीपीएम से या 85 बीपीएम से स्टार्टअप होते हैं। तो आप 85 से जो है स्टार्टअप कर सकते हैं एंड इसे जो है आप कंप्लीटली गाना बना सकते हैं अपना। तो सुनते हैं पहले इसे कि ये हमने कुछ गुनगुनाया है छोटा सा, तो इसे सुन लेते हैं। मेरे लबों से आए कभी भी हो नाम पहला तेरा, मेरी जुबान पे चाहे जमाना मुंह मोड़ ले, पर हर पल तू रहना मेरा, बस ये दुआ है। बना लूंगा मैं अब तुझे ही खुदा, जब मैं बादल बन जाऊं तुम भी बारिश बन जाना। जो कम पड़ जाए सांसें तू मेरा दिल बन जाना। रिमझिम सावन की बूंदें तू हर मौसम बरसाना। जो कम पड़ जाए सांसें तू मेरा दिल बन जाना। जब मैं बादल बन जाऊं तुम भी बारिश बन जाना। जो कम पड़ जाए सांस। सुनाता हूँ, जिसने भी इसमें ठेका है ऑल टोटली आपको सुनने को मिलेगा। तो बने रहे हमारे साथ वीडियो पे। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सारे रिदम अच्छे लगे होंगे और पासवर्ड भी आपको मिल गए होंगे। किसी भी सॉफ्टवेयर का हेल्प आपको लेना हो तो आप हमारे नंबर पे जाके कॉल कर सकते हैं एंड मैसेज भी कर सकते हैं व्हाट्सएप नंबर पे। एंड किसी भी मेथड में या किसी भी प्रॉब्लम का सॉल्यूशंस आपको चाहिए तो आप हमें कॉल कर सकते हैं एंड आप 24 आवर्स। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग ऑल फ्रेंड्स।